वो इस वाले प्लेनेट पर लिटरली डायमंड्स की बारिश होती है। गाड़ी स्टार्ट कर। हमारे प्यारे अर्थ पे बदकिस्मती से सिर्फ पानी बरसता है, लेकिन अलग अलग प्लैनेट्स पे क्या क्या नहीं बरसता। वीनस पे होती है एसिड की बारिश, अरे मार्स पे तो कार्बन डाइऑक्साइड ही गिरने लगता है, और जुपिटर पे होती है हीलियम की बारिश। इसके अलावा एक प्लेनेट है K2141b जिसपे जलता हुआ लावा बरसता है। एक प्लेनेट है HD18973311, अबे नाम है के फोन नंबर। इस पे कांच और गिलास के टुकड़ों की बारिश होती है। और सबसे शॉकिंग वाला, हमारे नेपच्यून और यूरेनस पे डायमंड्स की बारिश होती है। और नासा का तो ये भी कहना है कि अगर कोई इसके कोर तक पहुंच जाए उसे एक बार में 192 मिलियन कैरेट डायमंड मिल जाएगा, और एक कैरेट डायमंड की प्राइस 12 लाख होती है। तो चाचा मैं तो जा रहा नेपच्यून पे खुदाई करने, आप सब्सक्राइब करके जाना।